देखो हिंदी शब्दों को बड़े ध्यान से बनाया गया है उनकी साउंड के हिसाब से। उसको डकार क्यों बोला? क्योंकि किसी दिन किसी ने फिर क्या बोला डकार। इंग्लिश करो यूज, आई डोंट माइंड, बट यू शुड बी अ इंग्लिश पर्सन टू नो। यू कैन से यू स्नीज्ड, बट देन स्नीज की लिमिटेशन। गॉड ब्लेस मी। अच्छा ये तुमने छीका है, इसका स्वर ही वो है छी। समझ रहे हो? हिंदी शब्द नहीं उस तरीके से हैं। अब इसको तुम नहीं बोल सकते कि अच्छी सॉरी आई स्नीज। तुम्हारे आसपास के दो के ऊपर आ गए हैं। हाँ भाई